Hello all, welcome to my channel Baby Tintin Stories. So today in this video मैं बात करने वाली हूँ बेबी हिकअप्स के बारे में, बच्चों की हिचकियाँ। इस वीडियो में आई विल शेयर कि हिचकी क्यों होती है, उसका क्या रीजन है, उससे जुड़े क्या मिसकंसेप्शंस हैं, और हिचकी को अगर आप कंट्रोल करना चाहते हैं, आप ऐसा चाहते हैं कि बच्चा हिचकी ना ले, जैसा कि हम डिस्कम्फर्ट फील करते हैं वैसा ही हमें लगता है कि बेबी भी डिस्कम्फर्ट फील कर रहा होगा, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं हिचकी को रोकने के लिए, तो वो कुछ स्टेप्स हैं, वो मैं आपसे डिस्कस करूंगी और फिर विल एंड अप विथ ऑल द थिंग्स रिगार्डिंग हिकअप्स। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वॉच दिस वीडियो टिल द एंड। सो लेट्स मूव ऑन टू द टॉपिक। So let's start कि what is the cause of hiccups. So जो एक dome shaped muscle है known as diaphragm that separates the chest and abdomen of a human body. Okay, and diaphragm जो है that plays a very important role in the process of breathing. किसी भी वजह से if diaphragm में disturbance आता है then उसमें एक कॉन्ट्रैक्शन होगा। कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो नॉर्मल ब्रीदिंग रिदम है वो थोड़ा डिस्टर्ब होगा। नॉर्मल ब्रीदिंग रिदम डिस्टर्ब होने से जो भी एयर फोर्सफुली इनटेक या फिर उसे आउट किया जाएगा दैट विल डिस्टर्ब द वोकल कॉर्ड। व्हेनेवर अ फोर्स ऑफ एयर विल हिट द वोकल कॉर्ड, वो एक साउंड प्रोड्यूस करेगा और दैट साउंड इज नोन एज हिचकी। तो ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया कि हिचकी होती क्यों है। डायफ्रागम के इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो भी डिस्टरबेंस और जो भी फोर्स ऑफ एयर हिट करता है वोकल कॉर्ड को, तो उसकी वजह से एक अचानक साउंड प्रोड्यूस होता है एंड दैट साउंड इज नोन एज। इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, दिस इज स्टिल अंडर रिव्यू। लाइक 2019 की स्टडीज में ये देखा गया है कि हिकअप्स प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन ब्रेन डेवलपमेंट ऑफ अ किड एंड इन ब्रीथिंग प्रोसेस। तो ब्रेन के डेवलपमेंट में हिकअप्स का एक बहुत अच्छा योगदान है। सो आप सब खुश हो जाइए, अगर बच्चा हिचकी ले रहा है तो उसे रोकने की जरूरत नहीं है। लेट डील देम विद देयर हिकअप्स। और दूसरी बात ये, हिकअप्स ऐसा नहीं है कि बेबी घर में आने के बाद कर रहा है। हिकअप एक डेवलपमेंट टूल भी है। लाइक वूम्ब में ही बेबी स्टार्ट डूइंग हिकअप्स, और वो एक डेवलपमेंट को मेजर करने का बहुत अच्छा टूल भी काम। नाउ यू नो कि व्हाट इज द कॉज ऑफ हिचकी। हिचकी का रीजन है जब भी डायफ्रागम कॉन्ट्रैक्ट करता है किसी भी डिस्टरबेंस से, तो हिचकी होती है। ओके, डायफ्रागम का कॉन्ट्रैक्ट होने का बेसिकली जो है डायरेक्ट कनेक्शन स्टमक से है। इफ स्टमक में अगर कुछ गैस बन रहा है और एल्स ओवर फीडिंग हो जा रही है और एल्स एनी टाइप ऑफ डिस्टर्बेंस इज देयर इन द स्टमक और कॉलिक हो रहा है, तो फिर वो गैस ऑब्वियसली बाहर डायफ्रागम को फोर्स करेगा और उसकी वजह से डायफ्रागम की एक्टिविटी डिस्टर्ब होगी और हिचकी होना ही होना है। सो हम ऐसा कह सकते हैं कि हिकअप्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एब्डोमिनल एक्टिविटी, और यू कैन से हिकअप्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द गैस्ट्रिक और एनीथिंग रिलेटेड टू द स्टमक। सो पहले जो अर्ली एज ऑफ बेबीज है उसमें क्या होता है, देयर स्टमक आर वेरी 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 स्मॉल। लाइक जब वो 1 मंथ के हैं तो पी शेप्ड उनका स्टमक है, धीरे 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 वो बढ़ता है। अब हम उन्हें जब फ्रीक्वेंटली फीड कराते हैं तो मे बी उनके टमी में वो पूरा मिल्क भर जाता है, लेकिन जो उससे कॉलिक या फिर गैस प्रोड्यूस होता है तो वो जो है वो एक प्रेशर क्रिएट करता है डायफ्रागम पे और उसकी वजह से हिचकी होती है। यही वजह है कि अप टू 3 मंथ्स बेबीज में हिचकी बहुत ज्यादा कॉमन है। वो रेगुलर उसको ले रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनके टमी के साइज तक का हम उन्हें फीड करा दे रहे हैं। देन इफ उनमें कुछ भी गैस या कोई भी चीज क्रिएट हो रहा है देन वो हिचकी ऑब्वियस सी बात है कि वो आनी ही आनी है। यही वजह है कि अर्ली डेज में हिचकीज आर वेरी कॉमन इन
एज एन पेरेंट्स हमें ऐसा लगता है कि शायद बेबी परेशान हो रहा है, तो हम कोशिश ये करेंगे कि उसकी हिचकी दूर हो जाए और वो आराम से सो सके। तो उसके लिए कुछ चीजें हैं जो आप कर सकते हैं अपने मन की संतुष्टि के लिए, अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए कि ठीक है, मुझे बेबी को मैं ऐसे हिचकी लेते हुए नहीं देख सकती, मुझे उसे कंफर्ट देना है। तो फ्यू थिंग्स आर देयर दैट यू कैन डू, जो कि कुछ खराबी भी नहीं करेगा और मे बी वो आपको आपके बेबी को रिलीफ प्रोवाइड कर सके। सो द वेरी फर्स्ट थिंग इज आप उसे बर्प कराएं ऑन रेगुलर बेसिस। जब भी आप उसे फीडिंग कराते हैं तो तुरंत उसे ना सुलाएं, तुरंत उसे ना लेटाएं, रेदर आप उसको कंधे पे लेकर उसके बैक को हल्का हल्का मसाज करें, उसे आराम दें, ताकि जो भी गैस प्रोड्यूस होगा ओवर ईटिंग के कारण और एल्स नॉर्मल ईटिंग के कारण भी, वो ऑटोमेटिकली जो है बर्प के थ्रू बाहर आ जाए। सो ट्राई टू डू दिस प्रोसेस इन अर्ली 3 months और अंडर 1 year ऑफ बेबीज। ये आप अपने रेगुलर रूटीन में डाल दीजिए कि फीड कराते ही बच्चे को डायरेक्ट नहीं लिटाना है, उसको थोड़ी देर या फिर बिठाना है या फिर उसे बर्प देने की कोशिश करनी है। उसके शोल्डर्स को हल्का हल्का आप मसाज कर सकते हैं, जिसकी वजह से ना तो गैस बनेगा और ना ही हिचकी वाली प्रॉब्लम आएगी। सेकेंड, आप अगर हिचकी को कंट्रोल करना चाहते हैं तो यू कैन गिव द पेसिफायर टू योर किड्स। पेसिफायर होने से क्या होगा, वो नॉर्मली मुंह में रहेगा, वो ब्रीदिंग रिदम उसका ऑब्वियसली मेंटेन रहेगा और मे बी जो हिचकी आ रही है वो नहीं आएगी, वो कहीं गायब हो जाएगी। तो आप पेसिफायर यूज कर सकते हैं टू रिड्यूस द हिकअप्स, लेकिन आई विल सजेस्ट ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है। लेट देम डील विद देयर हिकअप्स। थर्ड स्टेप आप ये कर सकते हैं कि आप बेबीज को ग्राइप वाटर दे सकते हैं और एल्स कोई ऐसी चीज दे सकते हैं जिससे उनको कॉलिक ना हो। कॉलिक नहीं होगा तो हिचकी भी नहीं होगी। उसके लिए बर्पिंग कराना इज द बेस्ट वे, और एल्स आप अगर बर्प नहीं कराना चाहते हैं तो आप उसे ग्राइप वाटर दे दीजिए। उसकी वजह से उसमें जो भी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है या जो भी गैसेस प्रोड्यूस हो रहे हैं वो ऑटोमेटिकली रिलीज हो जाएंगे और हिचकी वाले प्रोसेस से उसको गुजरना नहीं पड़ेगा। फोर्थ पॉइंट आप ये कर सकते हैं कि उनको डील करने दीजिए उनकी हिचकी के साथ। लेट देम डील विद देयर हिकअप्स। उनको हिकअप्स के टाइम पे उन्हें जो चीज कंफर्ट प्रोवाइड करी है वो उनको खुद डिसाइड करने दीजिए क्या कंफर्टेबल है। लाइक अगर बेबी को हिचकी आ रहा है देन दे देमसेल्फ वांट टू सिट, देन वो बैठ जाएंगे। उनको लेटने का मन करेगा वो लेट जाएंगे। वॉट एवर दे वांट टू डू लेट देम डू, ये सबसे बेस्ट तरीका है। हिकअप्स जो है, आज मैंने पहले भी आपको कहा कि 2019 के सर्वे के अकॉर्डिंग ब्रेन डेवलपमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो व्हाई वी शुड स्टॉप द हिकअप्स, व्हाई यू शुड ट्राई सम थिंग्स और सम रेमेडीज टू स्टॉप द हिकअप्स। लेट उसको होने दीजिए हिचकियां, कुछ उसमें नुकसान नहीं है तो हमें भी उतना ज्यादा सोचना नहीं है। हिचकी ले रहे हैं तो लेने दीजिए, दैट इज अ कॉमन। इन बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं हिकअप्स को लेके कि लाइक वो बड़े एडल्ट में भी है। लाइक हमें हिचकी आई तो कहा जाता है कि कोई ना कोई हमें याद कर रहा है, कोई हमें याद कर रहा है। अपने आप जब हम उसे याद करेंगे तो हमारी हिचकी रुक जाएगी। दैट इज अ वेरी कॉमन मिसकंसेप्शन, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। हमारे में भी सेम वही रीजन है। हिचकी क्यों आती है, वोकल कॉर्ड अचानक से बंद होता है तो एक साउंड प्रोड्यूस होता है एंड दैट इज नोन एज हिचकी। बेबीज में भी वही चीज है। सेकेंड मिसकंसेप्शन ये है कि अगर हिचकी आ रही है तो पानी पी लो, पानी पीने से अपने आप हिचकी बंद हो जाएगी। बट मैंने ऐसा बहुत बार ट्राई कर रखा है अपने साथ भी पर्सनली, लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं है। वो एक प्रोबेबिलिटी है, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है कि ठीक है हमने पी लिया तो कई बार रुक भी जाता है, कई बार नहीं भी रुकता है। तो ये कोई ऐसा फंडा नहीं है कि आप पानी पियोगे तो हिचकी रुक ही जाएगी। मे भी रुक जाए, मे भी ना रुके। सो बेबीज के साथ ऐसा मत करिए। ऑलरेडी वो ओवरफीडेड है और ऑलरेडी उसके टमी में प्रेशर है, टमी में गैस बन रहा है, कॉलिक है, जिसकी वजह से हिचकी हो रही है। तो आप उसे और फीड करा के या फिर उसे और ज्यादा पानी पिला के उसकी हिचकी आप नहीं बंद कर सकते हैं। सो ऐसा मत कीजिए। और एक बहुत कॉमन मिसकंसेप्शन है कि जब भी हिचकी आए तो बच्चों का टंग बाहर पकड़ के आप खींचे तो हिचकी रुक जाएगी।
बहुत ज्यादा अटपटा है ये, प्लीज डोंट डू दिस। इससे हिचकी तो रुकेगी नहीं, लेकिन अगर आपके हाथ साफ नहीं है, उसमें डर्ट लगा हुआ है, आप उसके जीभ को पकड़ के बाहर खींचेंगे तो वो जो इन्फेक्शन के चांसेस हैं वो बेबीज में बढ़ जाएंगे। सो प्लीज डोंट डू दैट, ऐसा मत कर। कोई जरूरत ही नहीं है हिचकी को डील करने का, वो एक ऑटोमेटिक प्रोसेस है, अपने आप हो रहा है, अपने आप बंद हो जाएगा अनटिल एंड अनलेस उसको कोई बहुत ज्यादा एबनॉर्मल डिस्कम्फर्ट नहीं है, तब तक आप उसे निश्चिंत उसको उसके हिचकी के साथ। आपको बेबी हिकअप्स के बारे में पूरा क्लियर आइडिया आ गया होगा कि आपको कब चिंता करने की जरूरत है और ये नॉर्मल एक्टिविटी है और क्या आप कर सकते हैं कि बेबी हिकअप्स जो है वो अपने आप कंट्रोल में आ जाए। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, एंड इफ पसंद आया है देन प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। और आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, कमेंट करके आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, या आपको कुछ हिकअप्स के बारे में पता है तो आप मुझे बता सकते हैं, एंड इट विल बी माई प्लेजर टू रीड ऑल द कमेंट्स। सो थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय।